एक इंसान जिसे आई थी 68 साल तक हिचकी। जी हाँ दोस्तों, मैंने पी नहीं है, उसे 68 साल तक हिचकी आई थी। दोस्तों उसका नाम है चार्ल्स एस्बॉर्न। दोस्तों उस पर 1922 में एक पिग गिरा था। तब से उसकी हिचकी स्टार्ट हो गई कि वो हिचकी 68 साल तक चली थी और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। तो आखिर हमें हिचकी आती क्यों है और जब हिचकी आती है तो हमारे शरीर में क्या होता है। दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल पर जाकर हमारे बाकी के वीडियो भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।